देखिए मेरे पास एक सीसीपी है, क्योंकि मार्केट का सीसीपी है। अगर आपका हॉट गन ख़राब हो जाता है तो इसे शोल्डर से कैसे हम निकालेंगे। सबसे पहले इसके ऊपर हम लोग पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालने के बाद अब हम शोल्डर के ऊपर रख देंगे। ऐसे देख लेंगे पीछे का कोई कंपोनेंट तो ना जल रहा है, उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर रख देंगे और वेट करेंगे। ये देखिए निकल रहा है। अब देखिए पूरा कवर गया, देखिए आसानी से निकल गया, कोई प्रिंट भी नहीं उखड़ा। अब मैंने जब आधा उखड़ गया था तो वैसे नहीं निकलना चाहिए, आराम से निकलना चाहिए। 5 पॉइंट वैसे मेरा सेफली निकल गया था तो मैं उसको वैसे किया। देखिए ये निकल गया। आप इसको आराम से लगा सकते हैं। अगर ओरिजिनल वाले सीसीपी में अगर कुबारिएगा तो थोड़ा टाइम लेता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।